हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं दावत दूंगा जो है वो अलिशबा शौकत वल्द शौकत अली। अलिशबा बेटा अगर आप रेडी हैं तो आ जाइए, आपकी टाइपिंग है। जी बेटा आ जाइए, वेरी गुड। वालेकुम सलाम। यस अलिशबा बेटा ओमरो है जी सर। रेडी हैं आप? यस सर। अच्छा आपसे सवाल कोई पूछ लें? यस सर। बेटा मुझे ये बता दें कि इंटरनेट एक्सप्लोरर क्या होता है? इंटरनेट एक्सप्लोरर एक ब्राउज़र है जिसे हम इंटरनेट चलाने के लिए यूज़ करते हैं। अगर ये इंटरनेट एक्सप्लोरर ये सोलह काम करता है, अगर हमें फास्टली चलाना हो तो हम फायरफॉक्स का यूज़ करते हैं। वेरी गुड, शाबाश शाबाश, बहुत ज़बरदस्त। ठीक है फिर अगर आप रेडी हैं तो बैठिए और टाइपिंग कौन से कंप्यूटर पे आएंगे आप? सही है। ठीक है शाबाश। बेटा बंद कर दें। पापा जी हाथ सुनेगा बस कुमार कितना हो रहा है शाबाश। पापा वो ये नहीं पता पैसे दो थैंक यू प्यार को बचाने। शाबाश शाबाश बेटा। अभी तक तो आप लिखती जा रही हैं, आखिर में पता चलेगा क्या स्कोर आ रहा है। वे भी नहीं, रुक जाओ अभी रुक जाओ। इधर से जाओ, इधर से चीज को ला के देगा वो मैं बताता हूँ, उधर जाओ। नहीं पापा पापा जी नहीं पापा जी अच्छा नहीं 32 चले, मुस्कान से तो बेहतर ही होगी। सर मेरी सर 32 थी। कितनी थी? 32। आपकी भी 32 थी? अच्छा ठीक है, इसका मतलब है आप दोनों जो है वो सेम ही बराबर आपकी स्पीड आई है, लेकिन दोनों की गलत आई है। जी सर। दोनों की स्पीड इतनी ज्यादा नहीं है, 40 से कम है बेटा। 40 से कम तो जो है वो स्पीड फेल क्या? फेल ही कहते हैं, मेरे को फेल ही कहना चाहिए। लेकिन चले पहला टेस्ट है तो एक्सेप्टेबल है, कोई बात नहीं, लेकिन अगले टेस्ट के अंदर इससे ज्यादा इम्प्रूव करेंगे। सर इस बार हाँ बंद कर दें। थैंक यू जी, थैंक यू।